बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। असी अपने यूट्यूब चैनल विलेज टॉक्स दे नाल अज दोबारा मौजूद हाँ मोजा कीड़ी पखवाल जी मंडी मवेशियां लगी है गवर्नमेंट की तरफों जगह मुख्तस की गई है। उत्थे वीडियो शुरू करने तो पहला भाइयों दोस्तों रिक्वेस्ट करांगे साडे यूट्यूब चैनल विलेज टॉक्स नू सबसक्राइब करो, बैल दे आइकन नू प्रेस करो ताकि साड़ी आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बसानी तुहाडे तक पहुँचे। और वीडियो नू लाइक करो, शेयर करो। हुण जनाब असी भाईजान कोलों तारफ करने इन्हां कोलों गप लाने जनाब इन्हां नाल ते भाईजान अपना तारफ करा दिओ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। زاہد اقبال नाम है मेरा जी, घर मेरे पकवाल है। पखवाल माशाल्लाह। अपना फ़ोन नंबर बोल दो। 0333 58 46 154 ये फ़ोन नंबर है मेरा। 0333 58 46 56 154 154। कितने बच्चे माशाल्लाह लियांदे ने? बच्चे इस दफ़ा 13 इस टाइम मौजूद 13 मौजूद लियांदे। कितने सन बच्चे? मेरे को 5 वेक गए जेड़े। अच्छा 5 वेक गए माशाल्लाह। 18 लियांदे सन। सोहने बच्चे माशाल्लाह। केड़ी मंडी तो लैके आए हो? ये जनाब कोई लाहौर मंडी, कोई पंजाब मंडी। ठीक है। अच्छा फिर के इकट्ठे कीते माशाल्लाह। सही है। ए हुण माशाल्लाह सानू दसो ना ए जिस बच्चे ते असीं जनाब इस टाइम मार रहे हैं कैमरा इहदा असीं जनाब मुल तक कर रहे हैं 170 160 फाइनल असीं 1.5 लाख का बैड़ा दे छोड़। 1.5 लाख का दे दोगे? भाई दोस्त राबता करन ते प्यार मोहब्बत करोगे? 5.5 मन चंगा बैड़ा मूंह च चोगा है। ठीक है। चंगा कद मुतला बैड़ा। सही है। ते आज उन्हां नाल जरा सानू अगलियां बच्चियां दे बारे च भी दसो। माशाल्लाह सोहना बच्चा जी। तुसी भाई नाल राबता कर सकते हो। फोन नंबर तुहानू स्क्रीन ते नज़र आ रहा है। इनू भी ठालो जरा। मूंह च दोंदा है जी। दोंदा है। वजन तकरीबन 3.5 साढ़े 3 माशाल्लाह। ते कितने का दे दोगे? फाइनल डिमांड दसनी है प्यार मोहब्बत वाली भाइयों। 95,000 तो फाइनल हो जाए। वैसे 1.15 1.20 1.10 का मुल करने हैं। ठीक हो गया। फाइनल जो 95,000 का बच्चा। अच्छा हूँ इनू साइड ते करो। माशाल्लाह सारे तो खूबसूरत कद काठ सोहना माशाल्लाह जो बच्चा पे नजर आता उधर मारिए कैमरा। जी जी ये जनाब इधर 6 6.5 7 मन वजन है इधर। अच्छा मूंह च चोगा है। मूंह च चोगा है। 6 6.5 7 मन की रेंज च अल्हम्दुलिल्लाह है। 180 मुल है। 65 का फाइनल असीं दे छोड़। 165 का दे दोगे? ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ। ਹਾਂ ਜੀ ਜਨਾਬ ਇਹਦਾ 160 ਅਸੀਂ ਫਾਈਨਲ ਆਖਿਆ ਹੈ, ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ 1.5 ਦਾ ਬੱਚਾ ਦੇ ਛੋੜਸਾਂ। ਮੂੰਹ ਚ ਚੋਗਾ 1.5 ਦਾ ਮੂੰਹ ਚ ਚੋਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਵਜ਼ਨ ਤਕਰੀਬਨ ਕੀ ਆਈਡੀਆ ਹੋਵੇਗਾ? 5.5 ਮਣ। 5.5 ਮਣ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ। ਜੀ ਜੀ। ਤੇ ਇਹ ਹੁਣ ਹੋਰ ਕਿਤਨੇ ਨੇ? ਹੋਰ ਹੈ ਬੱਚੇ ਆ ਇਹ ਬੱਚਾ ਤੱਕੋ ਜੀ। जी माशाल्लाह बग्गा बच्चा जी है। मूंह च चोगा है। मूंह च चोगा है। फाइनल असी जनाब 1.45 का दे छोड़सा। 1.45 का। ठीक है। वजन तकरीबन आइडिया वेट 4.5 तो 4.5 साफी गोश्त। जी जी बेहतरीन हो गया। ए बच्चा एक खूबसूरत है। सोहना बच्चा है। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ। ਇਹ ਜਨਾਬ 1.5 ਦਾ ਅਸੀਂ ਫਾਈਨਲ ਦੇ ਦੇ। 1.5 ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਦੇ ਦੋਗੇ? ਵਜ਼ਨ ਦਾ ਕੀ ਆਈਡੀਆ? 5 ਮਣ ਤੋਂ ਭਾਰਾ ਹੈ। 5 ਮਣ ਤੋਂ ਭਾਰਾ ਹੈ ਤੇ ਚੋਗਾ ਮੂੰਹ ਚ। ਉਹ ਪਰਾਂ ਮੂੰਹ ਚ ਦੋਂਦਾ ਹੈ। ਸਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਜੀ ਜੀ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸੋ ਨਾ। ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ 1.15 1.10 ਆਉਂਦੇ ਆ। ਇਹ 95,000 ਦਾ ਵੀ ਮੂੰਹ ਚ ਦੋਂਦਾ ਹੈ। ਮੂੰਹ ਚ ਦੋਂਦਾ ਹੈ। ਜੀ 95 तक फाइनल दे दोगे? ठीक है जी। ये लेटेस्ट अपडेट सन जी कीड़ी अफगाना के करीब जी पखवाल के करीब मंडी लगी है उतों आओ ना जरा। माशाल्लाह जो सुरख बच्चा जो दोंदा है माशाल्लाह सोहना बच्चा है जी। वीडियो भी जैसा कि तुहानू माशाल्लाह नजर आ रहा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इनू बुरी नज़र तो बचावे। 150 140 ये फाइनल 135 का हो जाए। 135 का फाइनल हो जाएगा। नस्ल केड़ी है? कितने देसी है? देसी है। दोंदा मूंह चो दोंदा है। देसी है। गोश्त का क्या आइडिया है? गोश्त 4.5 मन पक्का। 4.5 भारा उसी होला नहीं है पिंडा गोश्त है इधर। ठीक है। जी जी माशाल्लाह जबरदस्त। दोंदा बच्चा वो भी तक लो काले रंग। सही है। आओ ना उधर भी। ये जो मुंह तो दोंदा है। सही है। खूबसूरत बच्चा है। खूबसूरत है जी माशाल्लाह। 140 का फाइनल हो जाए। 140 का फाइनल। जी जी। वजन का क्या आइडिया है? वजन 4.5 मन। 4.5 मन माशाल्लाह जबरदस्त। ए देख लो जी माशाल्लाह भाईजान दे जनाब 13 बच्चे इत्थे बिल्कुल मंडी च एंटर होंदे ही लैफ्ट साइड ते पहला ही डेरा इन्हां दा जाहिद भाई इन्हां दा नाम है। फोन नंबर इन्हां दा तुहानू सारिआं नूं नज़र आ रहा है। तुसीं इन्हां नाल